परछाई जैसे नजर आ रही। हेलो गाइस, नमस्कार। आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल काली राटो में और आपका बहुत बहुत स्वागत करता आपका भाई आरकेडी। आपकी डिमांड पे आज फिर एक ऐसे हॉन्टेड लोकेशन पे जहाँ पे कमेंट आया हुआ है कि वो एक ऐसा बाग है जिसे परछाइयों का बाग कहते हैं। उसके बीच से निकलने पे इतनी परछाइयाँ घेरती हैं, चारों तरफ परछाइयाँ खड़ी हो जाती हैं, ऐसा कहना है। लेकिन ये यार मानने वाली बात लगती नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने चैलेंज एक्सेप्ट किया है कि ठीक है, उस परछाई के बाग में भी जाके देखते हैं, उस रोड पे भी जाके देखते हैं जहाँ से वो रोड निकलता है। चारों तरफ बगीचा है, पेड़ पौधे हैं और वो परछाई आती है और सामने चलने लगती है। तो गाइस हाजिर हैं और मैं एक बार आपको बता दूं, टाइम भी 11:50 हुआ है और हम निकल रहे हैं यहाँ से। चैनल सब्सक्राइब ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, ऐसे सपोर्ट करते रहिए इस भाई को तो हम आगे बढ़ते हैं। और आज साथ में मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये कुल्हाड़ी ले ली गई है इसीलिए कि हो सकता है उस परछाई की जगह कोई जानवर हो, तो ये बहुत ज़रूरी है। आज हम इसकी सुरक्षा कुल्हाड़ी के साथ जा रहे हैं, कुछ तो सुरक्षा रहेगी हमारी। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बहुत घना जंगल है।
ये कैसी आवाज़ हुई है यार? इधर कैमरा मारना। क्या है यहाँ पे? मैं देखता हूँ इधर, यहाँ पे, यहाँ से आवाज़ आई है लगता है। पता है क्या, वो सामने से बिल्कुल साए से ऐसे निकल गया। कहीं वहम तो नहीं? लेकिन अगर गाड़ी की परछाई, जो सामने हम लोगों की परछाई थोड़ी दिखती है ना, वो पूरी ऐसे लगा जैसे ऊपर से ऐसे गई। अच्छा, इस बीच में कोई पेड़ भी नहीं है कि पेड़ की परछाई दिखी हो? वो पेड़ भी नहीं है किनारे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन हुआ? ये आवाज़ कैसी आई? पता नहीं। टॉर्च निकालो जरा, बाहर वाले जीप में। बंद कर दीजिए इसको। एक मिनट इधर आना। वहाँ कुछ दिखा उधर। कैसी आवाज़ हो रही है यार? कौन है यहाँ पे? पता नहीं क्या यार। गाड़ी को संभल के संभल के। कोई जानवर था। जानवर था। इधर इधर को दौड़ के गया इधर। बैठो, गाड़ी पे बीच में पता नहीं, इधर जो साइड में बाद में दिखा था तो बिल्कुल जानवर था। काफ़ी स्पीड में, वो चीज़ काफ़ी स्पीड में गई। तब किनारे कैमरा लाइट ऐसी दिख रहा है ना साइड में, तो जरूरी है। काफ़ी घना है यार यहाँ पे।
संभल के संभल के। किधर है किधर है? हम लोग जब आ रहे थे ना, हाँ हाँ, अच्छा वहाँ रास्ते पे ना। पीछे, हाँ पीछे ऐसे लगा जैसे कोई साइड में खड़ा हो। कौन है? इधर तो कुछ भी नहीं दिख रहा यार, क्या हो सकता है? ये कौन है इधर? देखो, जो लोगों ने बताया है कुछ तो है, ये हमें रोकना या डराना चाहती है वो चीज़। 2 बार सामने आ चुकी। देखिए दोस्तों, पड़ोस के गांव में शायद कोई साउंड वगैरह चला, मेरी आवाज़ सही ना आए तो भाई माफ़ करना, साउंड की आवाज़ भी हो रही है। हाँ लाइट इसकी बंद करो, लाइट बंद कर लो बेटा, लाइट बंद करो, कैमरा को नहीं आया, कैमरे की लाइट ऑफ कर दो, लाइट कैमरा नहीं ऑफ करना, खाली लाइट ऑफ करो, क्योंकि हम बहुत कुछ आ रहे, कोई पीछे से कोई दिक्कत नहीं है। और अभी ये क्या है? कैमरे पे दिख रही है परछाई जैसे नजर आ रही। कौन हो? कौन हो तुम? कैमरे पे फोटो दिख रही ना, ये चीज, ये क्या है? कौन हो तुम? कौन हो? अभी तो यहीं पे थे। ये पता है क्या? कुछ तो छलावा हो रहा हमारे साथ, क्योंकि अभी वो चीज यहाँ पे थी। कैसी आवाज है यहाँ पे? कैमरा मैन, यहाँ पे कैमरा लगा। कौन है इधर? कौन है? कुत्ते भौंक रहे हैं यार, कुत्ते भौंकने का मतलब यहाँ जरूर कुछ तो है। ये कोई जा रहा है? कौन हो तुम?
हमारे ऊपर हमला भी, लेकिन समझ में नहीं आ रही चीज क्या है ये। क्या मैं देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, देखो तुमको समझ में आ रही नहीं वो चीज। देखो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये यहाँ पे कौन है? क्या हो सकती है चीज यार? कोई है। और आगे चलो, इसके नजदीक से ये है क्या? एक मिनट इसको पकड़ो, लाइट ऑफ करके मैं देखता हूँ यार क्या है ये। ऐसा करो, तुम बैग मुझे दो, बैग में सेफ्टी है, बैग दो मुझे, बैग डाल लूँ मैं क्योंकि इसी में सेफ्टी है। ठीक है, और थोड़ा सा और आगे से बढ़ते हैं। ठीक है, आओ इधर आओ, साथ साथ रहो मेरे। ठीक है, आपके साथ साथ रहो, संभल कर। क्योंकि वो चीज़ खतरनाक लग रही है यार। पता नहीं, पता है क्या है, साथ रहना मेरे। ठीक है, हाँ, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है साला, जिस हिसाब से ये परछाइयाँ हैं। क्या चीज़ है यार, ये दो। ये देखो पूरा, कौन है यार? ये साइड लाइट दिखाओ। ये कैसी आवाज आ रही है? क्या यार, क्या यार, कौन है? कौन है यार? ये क्या यार, ये तो काफी लंबी, ये क्या है? क्या ये काफी लंबी है यार। एक मिनट, लाइट कम करता हूँ मैं। क्या ये टॉर्च में ज्यादा सही दिखेगी? ये क्या यार, ओ तेरी तो भाई, क्या ये देखो, यहाँ से लेके ये देखो यहाँ तक। क्या यार, कैसी कुछ, कौन हो तुम? क्या यार भाई, मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। यहाँ से कौन था? भाई एक बार कुल्हाड़ी लेके इसके करीब तक जाऊं। चल भाग चल। वो चीज ना, ये बहुत लंबी परछाई है और बहुत डरावनी है। यहाँ से निकल जाना है। ठीक है, और इधर तो नहीं है कुछ। और निकलो गाड़ी की तरफ, और निकलेंगे। और बैठो, बैठो।